So our today's topic is the unit second of plus two class, current electricity. So current electricity is the branch of physics which deals with the study of charge in motion. In first unit हमने बात की थी कि चार्ज एक प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म बनता है. तो ये चार्ज का ही दूसरा पार्ट है विच इज करंट इलेक्ट्रिसिटी विच डील्स विद द स्टडी ऑफ चार्ज इन मोशन. जब चार्ज मोशन में होगा तो वो इलेक्ट्रिक करंट कॉन्स्टिट्यूट करेगा, लेकिन उसके लिए नेसेसरी कंडीशन होगी. ऐसे तो हम कहते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स इन अ कंडक्टर आर ऑलवेज इन मोशन बट देन मोशन इज रैंडम. इलेक्ट्रॉन्स आर रैंडमली ऑरिएंटेड इन ऑल डायरेक्शन सो दैट द वेक्टर सम ऑफ देयर वेलोसिटी इज जीरो. Therefore, there is no current. So far, electric field is not applied or potential difference is not given to the conductor. So we have to apply the potential difference. Then current will flow because the electron will move in a particular direction under the effect of electric field because the electrons experience force F equals to Ee and acceleration is produced which is A equals to E by M. Therefore, cause of current in a conductor is flow of electron in a particular direction. जब तक इलेक्ट्रॉन का फ्लो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में नहीं होगा तब तक करंट नहीं होगा. तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन ड्रिफ्ट होंगे टुवर्ड्स द पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी एंड कन्वेंशनली डायरेक्शन ऑफ करंट इज टेकन फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव. So current is simply a physical quantity which is a scalar quantity denoted by I and it is rate of flow of charge. The rate at which the charge is flowing is electric current. Therefore its SI unit will be coulomb per second and coulomb per second is called ampere. So ampere is the SI unit of current and current is said to be 1 ampere if 1 coulomb of charge is flowing per second. So first we need to understand the charge. So charge, तो हमने पहले पढ़ लिया. Then current is due to the flow of charge. So rate of flow of charge is current. And therefore we can write this formula like this. Q equals to ne, therefore I equals to ne by t. So this is all about the current in term of definition. Rate of flow of charge is current, SI unit is coulomb per second is ampere, and we can define ampere as the number of, if 1 coulomb of charge is flowing per second, then current is said to be 1 ampere. So important topic be thus is, हम यहाँ कहते हैं कि electrons, जैसे हम इसमें electric field देंगे, electron एक particular direction में मूव करना शुरू कर देंगे, एक तरह से ये ड्रिफ्ट होना शुरू हो जाएंगे टुवर्ड्स द पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी एंड देयर एवरेज वेलोसिटी विद विच द इलेक्ट्रॉन इज ड्रिफ्टिंग टुवर्ड्स द पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी इज कॉल्ड ड्रिफ्ट वेलोसिटी. सो टॉपिक विद अस इज ड्रिफ्ट वेलोसिटी. तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी इज द एवरेज वेलोसिटी विद विच इलेक्ट्रॉन ड्रिफ्ट टुवर्ड्स द पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी. So in order to find out the value of drift velocity, we assume a conductor having area of cross section A and length L and number of electrons N and velocity of each electron initial velocity. When electric field is not applied, then when E is off, then velocity of electron is respectively U1, U2, U3 up to UN. When key is pressed, electron drift towards the positive terminal of battery and they acquire the velocity V1 equals to U1 plus AT1, U2 equals V2 equals to U2 plus AT2, so on UN equals to VN equals to UN plus ATN. If we add all these, then we have V1 plus V2 plus VN equals to U1 plus U2 plus UN plus AS common P1 plus P2 up to PN.
if we take the average on both the side, then this becomes this upon n. But initially vector sum of velocity is zero, therefore we can, this factor becomes zero, initial of total vector sum of initial velocity is zero, therefore we have v, this is the average velocity called as the drift velocity, vd equals to 0 plus a tau. Here tau is the relaxation time, average time of the collision between the molecules, average of time. We can write drift velocity as 0 plus a into tau, a is e by m, or drift velocity is e by m into tau. This is the formula of drift velocity. Therefore average velocity, वो एवरेज वेलोसिटी जो पहले तो इलेक्ट्रॉन्स रैंडमली ओरिएंटेड थे इन ऑल डायरेक्शन, उनका वेक्टर सम जीरो था, हमने उस वेलोसिटी को u1 u2 un तक एज्यूम किया और फर्स्ट क्रामेटिक इक्वेशन का यूज किया, बहुत सिंपली हमने उसका रिलेशन कर दिया, फर्स्ट क्रामेटिक इक्वेशन का यूज किया तो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन ने वेलोसिटी एक्वायर की v1 equals to u1 plus at1, दूसरे ने v2 plus ut2, एवरेज दे दिया उसका हमने, एवरेज दे दिया तो इनिशियली वेक्टर सम ऑफ वेलोसिटी जीरो हो गया, एक्सेलरेशन की वैल्यू पुट करती एक्सप्रेशन आ गया, पहली यूजफुल एक्सप्रेशन जो हमको बताता है कि ड्रिफ्ट वेलोसिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू रिलैक्सेशन टाइम टाउ। सो नेक्स्ट टॉपिक विद अस इज अ रिलेशन बिटवीन ड्रिफ्ट वेलोसिटी एंड करंट। तो फिर से यहाँ पे हम एक नंबर डेंसिटी अज्यूम करेंगे, क्योंकि कंडक्टर के पास लार्ज नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो हम अज्यूम करेंगे कि यूनिट वॉल्यूम पर एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स थे, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ऑफ कंडक्टर सेम, लेंथ ऑफ द कंडक्टर सेम, हमने कनेक्ट कर दिया इसको वी पोटेंशियल से। अब यहाँ पर करंट हम फाइंड आउट करेंगे, तो वी नो करंट इज चार्ज अपॉन टाइम, सो यहाँ पे देर इज लार्ज नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स विच ड्रिफ्ट टूवर्ड्स द पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी। इफ एन इज द नंबर डेंसिटी, एन इज नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ओवर द यूनिट वॉल्यूम, देन टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, टोटल इलेक्ट्रॉन्स विल बी एन इंटू वॉल्यूम, दैट इज एन इंटू एल, देयरफॉर टोटल चार्ज क्यू इक्वल्स टू total number of electrons into electronic charge, therefore I comes out to be NALE upon T. If average distance covered by the electron equals to length of the conductor, then we can write NALE upon L into VD, where VD is drift velocity, therefore I equals to NEA V into V. This is relation between the drift velocity and current. We can say area of cross section of conductor constant, electronic charge, number density, I is proportional to Vd. जितना ज़्यादा drift velocity होगा, जितना ज़्यादा potential होगा, उतना ज़्यादा force लगेगा, और उतना ज़्यादा drift velocity होगा, उतना ज़्यादा current produce करेगा. We can say drift velocity is directly proportional to current. वर्क ऑफ द एम्बिडस इज इलेक्ट्रॉन करंट डेंसिटी, करंट डेंसिटी क्योंकि वो एरिया से इलेक्ट्रॉन पास हो रहे हैं, बिकॉज हम रेजिस्टेंस को भी मेजर करते हैं, इलेक्ट्रॉन डिपेंड होते हैं एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है, वहां से उन्होंने इधर को आना है, तो अगर हम टोटल करंट जो यहाँ पे प्रोड्यूस हुआ था, उस टोटल करंट को अगर हम इसके एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन से डिवाइड करें, तो एक टर्म बनती है विच इज इम्पोर्टेंट टर्म, करंट डेंसिटी। करंट डेंसिटी इज करंट अपॉन एरिया, इट इज अ वेक्टर क्वांटिटी, एंड आई बाई ए मीन्स एन ई ए वी डी अपॉन ए, तो करंट डेंसिटी इज ऑल्सो इक्वल टू एन ई वी डी, तो करंट डेंसिटी जे इक्वल्स टू एन ई वी डी। दिस इज अगेन इम्पोर्टेंट टॉपिक, दिस चैप्टर बहुत छोटा सा चैप्टर है, बड़े लिमिटेड टॉपिक है इसके अंदर,
तो ये बहुत ध्यान से करने वाला भी है। इसके बाद इसमें आता है ओम्स लॉ। ओम्स लॉ हमको पता है, अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ वोल्टेज इज प्रपोर्शनल टू करेंट और वी इक्वल्स टू आई आर। आर हेयर इज रेजिस्टेंस। ऑब्स्ट्रक्शन प्रोड्यूस टू द फ्लो ऑफ करेंट इज रेजिस्टेंस। बिल्कुल टेंथ का है। रेजिस्टेंस डिपेंड्स अपॉन नंबर ऑफ फैक्टर्स। रेजिस्टेंस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एरिया। देयरफॉर आर इक्वल्स टू रूट टाइम्स एल बाई ए। ऑल्सो रेजिस्टेंस ऑल्सो डिपेंड्स अपॉन द टेम्परेचर, बट वेरिएशन इज डिफरेंट फॉर डिफरेंट मटेरियल। फॉर कंडक्टर रेजिस्टेंस इंक्रीज विद इंक्रीज इन टेम्परेचर। फॉर सेमी कंडक्टर एंड इंसुलेटर डिक्रीज विद इंक्रीज इन टेम्परेचर। सो हेयर वी डिफाइन, इफ वी प्लॉट द वेरिएशन देन चेंज इन रेजिस्टेंस, चेंज इन रेजिस्टेंस इज प्रपोर्शनल टू ओरिजिनल रेजिस्टेंस एंड चेंज इन टेम्परेचर। देयरफॉर आर माइनस आर नॉट इक्वल्स टू एल्फा टाइम्स ऑफ आर नॉट इन टू डेल्टा टी। और फ्रॉम हेयर एल्फा इज चेंज इन रेजिस्टेंस अपॉन ओरिजिनल रेजिस्टेंस एंड चेंज इन टेम्परेचर। सो हेयर एल्फा इज कॉल्ड टेम्परेचर कॉफिशियंट ऑफ रेजिस्टेंस। एल्फा इज कॉल्ड टेम्परेचर कॉफिशियंट ऑफ रेजिस्टेंस। एल्फा इज पॉजिटिव फॉर कंडक्टर्स बिकॉज रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर इंक्रीज विद इंक्रीज इन टेम्परेचर। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एल्फा इज पॉजिटिव फॉर कंडक्टर, एल्फा इज नेगेटिव फॉर सेमी कंडक्टर एंड इंसुलेटर्स। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, एग्जाम में आता है। डिफाइन एल्फा, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एल्फा, इज इट ऑलवेज पॉजिटिव। तो एल्फा इज नॉट ऑलवेज पॉजिटिव, इट इज पॉजिटिव ओनली फॉर कंडक्टर्स बट नेगेटिव फॉर सेमी कंडक्टर एंड इंसुलेटर। जो हमको ये बताता है कि रेजिस्टेंस, ये पॉजिटिव होने का मतलब है ये ज्यादा और ये कम, मीन्स ओरिजिनल इनिशियल रेजिस्टेंस इज लेस देन द फाइनल। इट मीन्स रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर इंक्रीज विद इंक्रीज इन टेम्परेचर, वेयर एज द रेजिस्टेंस ऑफ सेमी कंडक्टर एंड इंसुलेटर डिक्रीज विद इंक्रीज इन टेम्परेचर। सो दिस इज मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट एंड इट इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट फ्रॉम द एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू। सो रेजिस्टेंस हियर इज सिंपली ऑब्स्ट्रक्शन प्रोड्यूस टू द फ्लो ऑफ करेंट। Resistance is obstruction produced to the flow of current. Therefore, resistance is denoted like this in the circuit. So this is resistance of material R. This resistance, if number of resistances we connect in series, then in case of series combination, current remains same across each resistance, but there is change in voltage. Therefore, if V1, V2 and V3 are the voltages across resistance R1, R2 and R3, then V1 equals to IR1, V2 equals to IR2, V3 equals to IR3. Therefore, V equals to V1 plus V2 plus V3 implies IRS, that is equivalent resistance of the total circuit. This is total voltage, so I total current, here IR1 plus IR2 plus IR3, IS cancel. So total resistance in series combination RS equals to R1 plus R2 plus R3. So अगर हम बहुत सारे resistance को series में लगा दें तो total resistance बढ़ जाएगा, and total resistance बढ़ने का मतलब है जिस सर्किट में हमको ज़्यादा रेजिस्टेंस चाहिए वहाँ पे हम उनको सीरीज में लगाएंगे, लेकिन हमको जहाँ पर कम रेजिस्टेंस चाहिए वहाँ पे हम उनको पैरेलल में लगाएंगे। तो दीज आर द टू टाइप्स ऑफ बेसिक कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस, सीरीज एंड पैरेलल कॉम्बिनेशन। दिस इज ऑल्सो द टॉपिक फ्रॉम क्लास 10th, बट हमको वी हैव टू रिमेंबर सम पॉइंट्स एंड दीज पॉइंट्स आर, फर्स्ट पॉइंट इज इन सीरीज कॉम्बिनेशन करंट रिमेन सेम, इन पैरेलल कॉम्बिनेशन वोल्टेज रिमेन सेम। देयरफॉर वी कैन फाइंड आई वन,
resistance I1, I2 and I3. Voltage remains same. So I1 is V/R1, I2 is V/R2 and I3 is V/R3. Therefore, total current I equals to I1 plus I2 plus I3 or V/RP. Distance for the equivalent resistance in parallel combination, V/R1 plus V/R2 plus V/R3. So in parallel combination, R1/RP equals to 1/R1 plus 1/R2 plus 1/R3. So this is the difference between the two. In series there is direct sum, in parallel it is reciprocal sum. So in parallel resistance decreases, in series resistance increases. So we will have numerical based upon this and Ohm's law per based simple questions. Ohmic conductors जिसमें करंट स्ट्रेट लाइन ग्राफ आएगा तो ओमिक एंड नॉन ओमिक कंडक्टर्स के बारे में हमको पता होना चाहिए. कंडक्टर्स बीच ओपिन द ओम्स लॉ जिनके लिए टाइम वी आई ग्राफ स्ट्रेट लाइन होगा वो ओमिक होंगे, जिनके लिए स्ट्रेट लाइन नहीं होगा वो नॉन ओमिक होंगे. तो दीज आर द टू टाइप्स ऑफ कंडक्टर्स ऑल्सो. सो सिंपल है, बहुत सिंपल है इसका चैप्टर और बहुत ध्यान से करना. टेंसिलिटी है, करंट की डेफिनेशन, सीरीज एंड पैरेलल कॉम्बिनेशन प्रीवियस 10th क्लास का है. यहाँ पर ड्रिफ्ट वेलोसिटी को समझना बहुत जरूरी है, वो नया टॉपिक है, रिलेशन बिटवीन ड्रिफ्ट वेलोसिटी एंड करंट. सो इट्स ऑल अबाउट दिस टॉपिक. नेक्स्ट वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट लेक्चर.